सूखी खांसी और खराश ये 10 नुस्खे एक दिन में असर दिखाते हैं। नमस्कार दोस्तों, जरा सोचिए, सुबह उठते ही गले में जलन, खराश, बोलने में तकलीफ, रात भर खांसी से नींद खराब और ऊपर से मौसम ऐसा कि कभी गर्म कभी ठंडा। शरीर समझ ही नहीं पाता कि करे क्या। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि बदलते मौसम में होने वाली खांसी, खराश, सूखी खांसी और बलगम, इन सब का सबसे आसान इलाज आपके घर की रसोई में ही छुपा हुआ है। हाँ, सिर्फ कुछ देसी उपाय रोज अपनाने से आपका गला इतना मजबूत हो जाएगा कि मौसम कोई भी हो, खांसी आपको छू भी नहीं पाएगी। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपकी अपनी दोस्त आपको बताती हूँ कि मौसम बदलते ही खांसी क्यों पकड़ लेती है और कौन-कौन से 10 घरेलू उपाय आपको तुरंत आराम दिला सकते हैं। मौसम बदलने पर खांसी और खराश क्यों होती है? बहुत लोग सोचते हैं कि ये अचानक खांसी कहाँ से आ जाती है, लेकिन इसके पीछे 3 बड़े कारण होते हैं। मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझाती हूँ। नंबर 1, तापमान का अचानक बदलना। शरीर संभाल नहीं पाता, दिन में गर्मी, शाम को ठंड और रात को अचानक ठंडी हवा। शरीर को एक जैसा तापमान नहीं मिलता। जिस तरह मोबाइल अचानक ठंडा गर्म होने पर हैंग हो जाता है, वैसे ही हमारा शरीर भी कमजोर पड़ जाता है जैसे जैसे तापमान बदलता है। गले की नली पर सबसे पहले असर पड़ता है। ऐसे में गले की परत सूखने लगती है और सबसे पहले शुरू होती है खराश। नंबर 2, हवा में धूल, पराग और प्रदूषण बढ़ जाता है। मौसम बदलते ही हवा में बहुत बारीक कण फैल जाते हैं। धूल, पराग, धुआं, प्रदूषण, ये छोटे छोटे कण गले से अंदर जाते ही गले की नली को परेशान करते हैं। अगर आप सुबह निकलते ही चीखते हैं तो समझ लीजिए हवा में मौजूद कण आपके गले को चिढ़ा रहे हैं। इसी से गले में जलन, खराश और खांसी बढ़ने लगती है। नंबर 3, मौसम बदलते ही रोग प्रतिरोधक शक्ति कमजोर पड़ती है। ठंड से गर्मी या गर्मी से ठंड, ये बदलाव हमारे शरीर के लिए एक झटका होता है। इससे शरीर की रक्षा करने वाली शक्ति कुछ समय के लिए धीमी हो जाती है और तभी वायरस हमला कर देते हैं। जब शरीर कमजोर हो तो हल्की सी हवा या थोड़ी सी धूल भी खांसी शुरू कर देती है और इसीलिए बदलते मौसम में खांसी, बलगम और गले की जलन आम बात हो जाती है। अब आप सुनिए 10 सबसे असरदार देसी नुस्खे। ये नुस्खे सिर्फ राहत ही नहीं देते, बल्कि गले को अंदर से मजबूत भी बनाते हैं। नंबर 1, अदरक और शहद। सूखी खांसी का सबसे तेज इलाज। अदरक को कद्दूकस कर लें, उसका रस निकालें और बराबर मात्रा में शहद मिला दें। इसका एक एक चम्मच दिन में 2 से 3 बार लें। ये गले की सूजन शांत करता है और सूखी खांसी को तुरंत दबाता है। अगर आपकी खांसी रात में बढ़ जाती है तो ये मिश्रण सोने से पहले जरूर लें। नंबर 2, हल्दी वाला दूध। बलगम को पतला करने का सबसे सुरक्षित तरीका। गर्म दूध में आधी चम्मच हल्दी और 1 चुटकी काली मिर्च मिलाएं। हल्दी का तत्व शरीर में जाकर इन्फेक्शन से लड़ता है और अंदर की सूजन कम करता है। रात को सोने से पहले पिए, सुबह गला बिल्कुल हल्का लगेगा। नंबर 3, गरारे। गले की खराश का सबसे पुराना और असरदार उपाय। गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक मिलाकर दिन में 3 से 4 बार गरारे करें। ये गले में जमा गंदगी साफ करता है और जलन तुरंत कम हो जाती है। अगर 2 गरारों के बाद ही आराम लगे तो समझिए यही उपाय आपकी दवा है। नंबर 4, तुलसी, काली मिर्च और अदरक का काढ़ा। 5-6 तुलसी के पत्ते, 3-4 काली मिर्च और थोड़ा सा अदरक पानी में
डालकर अच्छी तरह उबाल लें। जब पानी आधा रह जाए उसे छानकर गुड़ मिलाकर पिएं। ये काढ़ा बलगम को पिघलाकर बाहर निकालता है और गले की नली को तुरंत राहत देता है। नंबर 4, भाप लेना। छाती में जमा बलगम का सबसे तेज सफाया गर्म पानी में थोड़ा सा अजवाइन डालें और तौलिए से सिर ढककर भाप लें। 5 से 10 मिनट भाप लेने से नाक खुल जाती है, छाती हल्की होती है और सांस आराम से चलने लगती है। अगर नाक बंद है और बोल नहीं पा रहे तो भाप ही सबसे पहला इलाज है। अब चलते हैं बाकी 5 सबसे असरदार नुस्खों पर। नंबर 6, लौंग और शहद। लगातार चलने वाली खांसी के लिए वरदान। अगर खांसी रुकने का नाम नहीं ले रही तो एक अदद लौंग को हल्का सा भून ले। इसे कूटकर 1 चम्मच शहद में मिलाएं और धीरे धीरे चूस कर खाएं। लौंग गले की सूजन कम करती है और शहद गले पर लेप जैसा काम करता है। लगातार चलने वाली खांसी में ये इतना असर करता है कि कई बार पहली ही खुराक में गला खुल जाता है। नंबर 7, मुलेठी। गले में जलन और खराश मिटाने की जड़ दवा। मुलेठी का एक छोटा टुकड़ा दिन भर मुंह में रखकर चूसते रहें। इससे गले की परत पर एक सुरक्षा परत बनती है जिससे बोलने, निगलने और सांस लेने में आराम मिलता है। अगर आपकी आवाज बैठ जाती है या जरा बोलते ही गला दुखने लगता है तो मुलेठी आपका सबसे भरोसेमंद साथी है। नंबर 8, गर्म पानी। मौसम बदलने पर गले का सबसे पहला मित्र। दोस्तों, दवा हो या नुस्खा, सबसे बड़ा जादू गर्म पानी ही करता है। दिन में कई बार थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी पीने से गला सूखता नहीं है, बलगम पिघलता है और खांसी में राहत मिलती है। बिना गर्म पानी के कोई भी इलाज पूरा नहीं होता, ये बात याद रखिए। नंबर 9, देसी घी। सूखी खांसी को रेशम जैसा मुलायम बना देता है। अगर आपकी खांसी सूखी है, गले में खिंचाव है और रात को खांस खांस कर नींद टूट रही है तो सोने से पहले 1 चम्मच देसी घी जीभ पर रखकर धीरे धीरे निगले। घी गले की सूखापन दूर करके गले में चिकनाहट लाता है जिससे खांसी बहुत कम हो जाती है। नंबर 10, नींबू और गर्म पानी। गले का सफाई कर्मी। गुनगुने पानी में आधा नींबू निचोड़ कर पिए। ये शरीर की गंदगी बाहर निकालता है और गले में जमा कचरा भी साफ करता है। अगर खांसी हल्की है तो सिर्फ ये उपाय ही पर्याप्त है। अब सबसे जरूरी बात, कब आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। ज्यादातर खांसी घरेलू नुस्खों से ठीक हो जाती है, लेकिन कुछ संकेत ऐसे होते हैं जिन्हें अनदेखा नहीं करना चाहिए। नंबर 1, खांसी 10 दिन से ज्यादा चले। इतने दिनों तक खांसी रहना शरीर में अंदर सूजन या संक्रमण का संकेत हो सकता है। नंबर 2, तेज बुखार के साथ खांसी हो। इसका मतलब अंदर की नली में सूजन ज्यादा है। ऐसे में बिना जांच के दवा ना लें। नंबर 3, सांस फूलने लगे या सीने में दर्द आए। ये लक्षण सामान्य नहीं है, तुरंत जांच कराएं। नंबर 4, खांसी में खून आए। इसे कभी भी हल्के में ना लें, तुरंत विशेषज्ञ को दिखाएं। नंबर 5, बच्चा या बुजुर्ग तेजी से कमजोर होने लगे। इनकी रोग प्रतिरोधक शक्ति कम होती है, इसीलिए डॉक्टर की सलाह जरूरी है। दोस्तों, मौसम बदलना कोई नहीं रोक सकता, लेकिन अपने शरीर को मजबूत बनाना पूरी तरह हमारे हाथ में है। गले को बचाना है तो रोज थोड़ी थोड़ी सावधानी और ये देसी नुस्खे आपके लिए ढाल बन जाएंगे। अगर आप इनमें से 2-3 उपाय रोज अपनाएंगे तो यकीन मानिए, खांसी, खराश और बलगम आपके आसपास भी नहीं आएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो दिल से जय श्री कृष्णा कमेंट में जरूर लिखना। आपका प्यार ही हमारी ताकत है।